हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। तो आई होप कि आप लोग बहुत ही बढ़िया होंगे दोस्तों। तो आप लोग इंस्टाग्राम पर कई सारे रील्स में कुछ इस तरीके का साउंड इफेक्ट जरूर सुने होंगे। तो अगर आपको भी कुछ इस तरीके का साउंड इफेक्ट फ्री में डाउनलोड करना है, वो भी अनलिमिटेड, तो आप लोग इस वीडियो को फुल वॉच करिएगा। तो बिना देर किए चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। तो जस्ट मैं अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर आ चुका हूं दोस्तों। तो मैं सिंपली से गूगल को ओपन कर लेता हूं। तो गूगल को ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिख जाएगा। तो सिंपली से हम लोग यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे और जाने के बाद यहाँ से आप लोग माई इंस्टेंट सर्च कर लीजिएगा। तो आपके सामने फर्स्ट नंबर वाले वेबसाइट को ओपन कर लीजिएगा। तो मैं इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी पिन कर दूंगा। आप लोग सिंपली से उसको ओपन कर सकते हैं। और इतना कुछ करने के बाद हम लोग वेबसाइट के अंदर आ चुके हैं दोस्तों। तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिख रहा होगा, जो आप लोग के सामने रेड कैप ये सब यहाँ पे दिख रहा है। तो कैप यहाँ पे नहीं है दोस्तों, ये साउंड इफेक्ट है। तो जस्ट मैं आपको भी प्ले करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे बहुत सारा साउंड इफेक्ट है, अनलिमिटेड आप लोग को सामने दिख रहा होगा, देख सकते हैं। और आपके सामने यहाँ पे सर्च वाला ऑप्शन भी है। तो मैं आपको यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे आप लोग किसी भी साउंड इफेक्ट को यहाँ पे सर्च कर सकते हैं दोस्तों। तो मैं अभी आप लोग को एक साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। तो जिस साउंड इफेक्ट को आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं, तो मैं इसको डाउनलोड करना चाहता हूँ। तो सिंपली से आप लोग इसके नीचे वाले जो लिखा है रीज साउंड इफेक्ट, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। और क्लिक करने के बाद दोस्तों सिंपली से आप लोग नीचे की ओर चले जाइएगा। और इतना जाने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। तो सिंपली से आप लोग डाउनलोड MP3 वाले ऑप्शन पे चले जाइएगा। और जाने के बाद डाउनलोड अगेन वाले ऑप्शन पे आप लोग क्लिक कर लीजिएगा। तो हमारा यहाँ पे साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो चुका है। तो जस्ट मैं अब बैक चला जाता हूँ। और बैक जाने के बाद मैं आपके सामने एक और साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करके दिखा देता हूँ दोस्तों। तो मैं एक और यहाँ पे साउंड, तो आप लोग इतना करने के बाद सिंपली से हम लोग इसको भी डाउनलोड कर लेंगे। तो हमारा ये साउंड इफेक्ट भी डाउनलोड हो चुका है। तो मैं एक और आपके सामने साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। तो सिंपली से आप लोग साउंड इफेक्ट के जस्ट नीचे लिखा होगा, उस पर क्लिक कर लीजिएगा। और इसको भी हम लोग डाउनलोड कर लेंगे दोस्तों। तो हमारा ये साउंड इफेक्ट भी डाउनलोड हो चुका है। तो आप लोग को वीडियो कैसा लगा दोस्तों, आप लोग कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।